Hello students, so welcome back to Easy Biology Tutorials. We had already completed with the topic, with the chapter that is Reproductive Health. Reproductive Health chapter complete करने के बाद हमारे पास एक बहुत ही ज्यादा basic सा topic है and that is related with the Reproductive Health of the Women basically. तो Reproductive Health of the Women के बारे में आज हम बात करने वाले हैं. And this is an important but a sensitive topic also. This is not part of your syllabus, but this is an important part of your knowledge. आपको इस चीज की knowledge होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. If you want to learn more, being a medical student, you should know about this topic, especially for girls. It is very important. आप use करो चाहे ना करो. But reproductive health topic हमने complete कर लिया है and this topic is related to the reproductive health of women. So let us start with our today's topic and today's topic is related with the menstrual hygiene. ठीक है, menstrual hygiene में हमारा आज का topic है and that is menstrual cup. So let us start with the topic. So yes students, our today's topic is the menstrual cup. Menstrual cup के बारे में हम बात करने जा रहे हैं. See, आपने टैम्पॉन्स के बारे में तो सुना होगा, यूज नहीं किया होगा एंड पैड्स तो सबने यूज किए हैं. ठीक है, आज के टाइम में सभी लोग जो है वो पैड्स यूज करते हैं. बट देयर इज अ न्यू थिंग दैट इज डिस्कवर्ड इन अवर नॉलेज एंड दैट इज द मेंस्ट्रुअल कप. आज हम मेंस्ट्रुअल कप के बारे में बात करने जा रहे हैं. इट इज वेरी कन्वेंशनल टू द मनी ऑल्सो. मनी है, इन्वेस्टमेंट है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है एंड यू कैन यूज इट फॉर लाइफ टाइम. So let us start with the menstrual cup. The first thing is that they are awesome. What do you mean by they are awesome? Basically, they are awesome to use. They are easy to use and of course, easy to use. एक बार हम सबने जब भी first time किसी ने pad use किया था तब भी हमें थोड़ा awkward feel हुआ था and of course we felt some problems related to that. हमें कोई reactions भी हुए थे, हमारे मन में doubts भी आए थे बहुत सारे. वैसे ही menstrual cup को लेके बहुत सारे doubts आने वाले हैं. But pads का सबसे पहला जो option है that is switching up from the artificial से एक natural way की तरफ हम move कर रहे हैं and this is the menstrual cup. They are easy to use. The next point is that they are very easy to use. What do you have to do? This is a menstrual cup and it is having some capacity to carry your blood. ठीक है, जो भी आपका menstrual flow होगा वो menstrual cup के अंदर store हो जाएगा and whatever the length of the menstrual cup is, you can empty it twice a day or you can use it for 8 to 12 hours. Pad है, वो हमें 4 to 6 hours के बाद change करना पड़ता है. अगर नहीं change करेंगे it can lead to really serious problems and very very serious infections को भी lead कर सकता है, जिसकी वजह से reproductive health है जो हमारा main topic है that is the female reproductive health. Female reproductive health हमारी जो है वो diverge हो सकती है, वो खराब हो सकती है. So pad and tampons. Tampons are also the things that you need to insert inside your vagina and jab unki to capacity bahut hi zyada low hoti hai in comparison to pads ki. Wo bhi kya hai, use and throw method hai. Basically it's not environmental friendly, but agar aap baat karoge menstrual cup ki, menstrual cup is really really friendly to use. See, it's a million times better for environment to use a menstrual cup. You can think about the population of India. India ki kitni population hai? 1.5 billion approximately. Usme se agar hum maan ke chalte hain 50% of the women hai. 50% of the women mein se 40% are the one they are using pads. To bhi hum maan ke chal sakte hain ki of course rough idea average sa laga ke chale to half billion pads हर एक विमेन यूज करी है अपने पीरियड्स में पर डे मिनिमम. ठीक है, अगर आप नहीं यूज कर रहे हो प्रॉपरली, नहीं चेंज कर रहे हो उसको विद टाइम, तो वो आपका नुकसान है. आपको बहुत ज्यादा इसके कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते हैं.
अगर आप नहीं कर रहे हो, क्योंकि इनिशियल स्टेज में ऐसे होता है कि यूटेराइन बेसिकली वी आर टॉकिंग अबाउट द रिप्रोडक्टिव हेल्थ. रिप्रोडक्टिव हेल्थ इज लीडेड टू रिलेटेड टू द वजाइनल हेल्थ. वजाइनल हेल्थ वजाइनल इन्फेक्शंस हैं. सो द फर्स्ट थिंग इज दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. ठीक है, वजाइनल इन्फेक्शन होगी, इट कैन लीड टू इन्फ्लेमेशन, इट कैन लीड टू अनयूजुअल fluid discharge from your body, and sometimes in the severe cases it may also lead to uterine cancer. Uterine cancer and infertility ka bhi jo case hai, that is also related to the women's health. Basically periods se hi related hai. इसी वजह से हमें 4 to 6 hours के बीच में हमेशा पैच को बदलते रहना पड़ेगा. क्यों बदलते रहना पड़ेगा? क्योंकि कैंसरस एजेंट्स है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेंस्ट्रुअल ब्लड है, इट इज द वेस्ट मटेरियल ऑफ अवर बॉडी, तो उसमें बैक्टीरियाज होते हैं. बैक्टीरियाज क्या कर जाते हैं? कल्चर कर जाते हैं. नेक्स्ट थिंग इन द पैड्स दैट इज प्रेजेंट, बेसिकली जो हमारे सिंथेटिक पैड्स हैं उसमें केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं बहुत सारे, जो हमारी बॉडी के अंदर पेनिट्रेट करके हमारे जो सेल्स को कैंसरस बना सकते हैं, कैंसर डिवेलप कर सकते हैं हमारी यूटेराइन कैविटी के अंदर. एंड कैंसर हो गया तो फर्टिलिटी का तो चांस ही नहीं है. सो दिस इज द मेन थिंग. एंड नेक्स्ट थिंग इज दैट यू कैन सेव योर मनी. अप्रोक्सीमेटली द कॉस्ट ऑफ मेंस्ट्रुअल कप वेरीज फ्रॉम $5 to $30. हम बात कर सकते हैं 15,000 से लेके ऊपर जितना मर्जी, सॉरी 1500 से लेके ऊपर जितना मर्जी चले जाओ. ठीक है, यू नो कि ब्रांड्स हैं, क्वालिटीज हैं एंड अदर थिंग्स. 1500 का एक एवरेज अच्छे ब्रांड का मेंस्ट्रुअल कप आप अफोर्ड कर सकते हैं, एंड यू कैन गो लाइफ लॉन्ग विद इट. ठीक है, अगर मैं बात करूं कि पैड का जो पैक है दैट इज 40 rupees पर फॉर 12 pads या 6 pads, इट डिपेंड्स अपॉन योर नीड्स एंड योर साइज. ठीक है, तो अगर आप ये यूज कर रहे हो हर मंथ, एंड ऑफ कोर्स यू आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ मनी पर ईयर ऑन योर पैड्स, तो अगर आप उसकी जगह पे मेंस्ट्रुअल कप यूज करो, एक साल तो मिनिमम वो चली जाए. ठीक है, सो दिस इज द थिंग दैट यू आर सेविंग योर मनी, एंड इट इज अ लाइफ लॉन्ग इन्वेस्टमेंट फॉर यू. लाइफ लॉन्ग इन्वेस्टमेंट की बात नहीं करते हैं हम, एनवायरमेंट की बात करते हैं. बींग द मेडिकल स्टूडेंट्स, बींग द एनवायरमेंटल फ्रेंडली स्टूडेंट्स, इट इज our responsibility that हम अपने environment के बारे में सोचें, हम अपनी diversity के बारे में सोचें, हम natural resources को conserve करने के बारे में सोचें, हम सोचें that how can we create this green planet to green planet that is converting into a heap of plastics and other garbages. तो ये अगर हम नहीं सोचेंगे तो बाकी non-medicals हैं वो तो बिल्कुल सोच ही नहीं सकते हैं. I'm not insisting you to use this thing. I'm just giving you the knowledge. क्योंकि ये सही स्टेज है. द गर्ल्स आर 16 to 18 years, 12th की जो गर्ल्स होती हैं 16 to 18 years की हैं. रिप्रोडक्टिव हेल्थ में आपके सिलेबस में बहुत ही जल्दी ये पार्ट मेंस्ट्रुअल कप का इंक्लूड किए जाने वाला है इन द नेक्स्ट कमिंग ईयर्स. तो दिस इज द नीड ऑफ द इरा बेसिकली, इसीलिए मैं आपको ये नॉलेज दे रही हूँ दैट इज रिलेटेड टू दिस थिंग. ओके, वेल द थिंग इज दैट दीज मेंस्ट्रुअल कप्स आर नॉट सो स्केरी. Not so scary. What do you mean by this? That, हाँ, किसी को feel होता होगा that we have to insert this menstrual cup inside our vagina and it may hurt us. Basically, no. अगर married ladies use कर रही हैं, देखो, मैं छोटे बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं कहूँगी use करने के लिए. We can ask our mothers and our relatives to use this menstrual cup. वो menstrual cup को use करें and फिर हमें बताएं that what is the need of this menstrual cup pad से हटके क्या चीज हमें मेंस्ट्रुअल कप प्रोवाइड कर रहा है. व्हाट इज द बेसिकली व्हाट आर द एडवांटेजेस, व्हाट आर द प्रोज एंड कॉन्स ऑफ दिस थिंग, दे कैन टेल अस. हमारे पैड्स के बारे में भी तो हमें हमारे मदर्स ने ही बताया था. तो पहले वाले जमाने में क्या होता था कि लेडीज यूज टू यूज द क्लोथ. क्लोथ वॉज नॉट रेजिस्टेंट टू मेनी you know bacterias and other things. Hum pads hai, pads ko use and throw kar dete hai, that kills up, that freezes the many bacterial infections at that stage of jab humne pad ko use and throw kar diya to fir sari infections wahi pe band ho gayi. Pehle wale zamane mein kya hota tha, pehle wale zamane mein kapda use kiya jata tha and us kapde ko simply dho liya jata tha. It was not even washed with the help of a antiseptic, hai na. To
वो कपड़ा तो गंदा हो गया तो उससे क्या हो जाता था, बहुत ज्यादा इन्फेक्शन के चांस हो जाते थे. वैसे ही ये पैड्स पैड्स खुद ही उनके अंदर केमिकल्स होते हैं एंड दे कैन कॉज मेनी डिफिकल्टीज इन अवर रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज दैट इफ यू आर अ आइडियल एक्टिव वुमन, यू आर एक्टिव वुमन, तो आपको मेंस्ट्रुअल कप यूज करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है. मेंस्ट्रुअल कप्स लास्ट द होल टाइम विदाउट लीकिंग. अगर आप एक स्विमर हो है ना, तो फिर आप बिल्कुल भी पैड पहन के स्विमिंग नहीं कर सकते. ठीक है, अगर आप हाइकिंग पे भी जाना चाहते हो तो लीकेज के बहुत चांसेस रहते हैं, लेकिन मेंस्ट्रुअल कप दे आर नॉट इवन लीकिंग 1%, बिल्कुल भी लीक नहीं करते हैं. एंड अगर कोई भी बंदा, बेसिकली कोई लड़की अगर फॉरेन शिफ्ट होना चाहती है, जैसे हमारे पंजाब में बहुत ज्यादा ट्रेंड है टू गो टू फॉरेन कंट्रीज आफ्टर ऑप्टिंग 12th मेडिकल नॉन मेडिकल कुछ भी करने के बाद बाहर चले जाते हैं फॉर नर्सिंग, फॉर फार्मासिस्ट, फॉर बीइंग अ डॉक्टर और एनी अदर थिंग ऑल्सो. तो बाहर जाके आप देखोगे लेडीज या वुमेन है जो मेनली नोबडी यूजेस पैड, कोई भी पैड नहीं यूज कर रहा है. दे आर एडवांस फ्रॉम उनका जो लाइफ स्टाइल है इट इज वेरी एडवांस्ड एंड दे यूज अ मेंस्ट्रुअल कप ओनली. वो क्यों मेंस्ट्रुअल कप यूज कर रहे हैं, बिकॉज इट इज इजी एंड हेल्दी. देखो शुरू से जो बंदा शुरू से यूज कर रहा है उसको आदत पड़ जाती है उस चीज की. एंड वैसे ही जैसे हम पैड शुरू से यूज कर रहे हैं, हम कपड़ा नहीं यूज कर सकते, वैसे ही वही लोग हैं जो पैड नहीं यूज कर सकते, वो शुरू से मेंस्ट्रुअल कप यूज कर रहे हैं, तो मेंस्ट्रुअल कप की तरफ ही अडॉप्ट कर रहे हैं. ओके, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज दैट टैम्पॉन्स एंड जो पैड्स हैं वो क्या कर लेते हैं, हम हमारे अंदर में से सारा जो ब्लड है, सारे जो एक्स्ट्रा फ्लूइड है वो भी अब्सॉर्ब कर लेते हैं. दैट लीव्स अवर वजाइना वेरी ड्राई. जब वजाइना ड्राई हो जाएगा तो उसका पीएच इम्बैलेंस हो जाएगा. समटाइम्स इट मे रिजल्ट इनटू रैशेस. ड्राइनेस कैन लीड टू इचिनेस एंड रैशेस एंड वो चीज है जो मेंस्ट्रुअल कप्स के साथ बिल्कुल भी होने नहीं वाली. द नेक्स्ट थिंग इज दैट या मेंस्ट्रुएशन इज अ नेचुरल प्रोसेस एंड सबको इसके थ्रू जाना पड़ता है, इसमें कोई भी एम्बैरेसमेंट वाली या कोई हैरान होने वाली कोई बात नहीं है. इट इज अ नेचुरल प्रोसेस. जैसे सब लोग सुबह वॉशरूम जाते हैं, यूरिनेट करते हैं एंड इजेस्ट आउट करते हैं अपने वेस्ट मटेरियल्स को, वैसे ही मेंस्ट्रुएशन इज द इम्पॉर्टेंट पार्ट. जैसे बॉयज के लिए स्पर्मिएशन इज अ इम्पॉर्टेंट पार्ट, तो वैसे ही गर्ल्स के लिए मेंस्ट्रुएशन इज द इम्पॉर्टेंट पार्ट. इसको मतलब एम्बेरस होने वाली कोई बात नहीं है, खुल के आप जिस मर्जी से बात कर सकते हो, कोई गलत बात नहीं करनी है रिलेटेड टू एनी थिंग, वरना दिस इज वेरी नेचुरल, दिस इज वेरी नथिंग टू एम्बेरस अबाउट. ओके, यू कैन बाय इट वंस एंड फॉरगेट अबाउट इट बिकॉज यू डोंट नीड टू बाय इट नेक्स्ट. ये टूटते नहीं है, ये फटते नहीं है, ये खराब नहीं होते. हाँ, गुम जरूर हो सकते हैं, आपको इनका ख्याल रखना पड़ेगा, गुम जरूर हो सकते हैं. द नेक्स्ट थिंग इज दैट They won't leak. They just won't leak. यहाँ पे आप इस लिंक के ऊपर जाके this lady is giving the proof that these menstrual cups won't leak at all. चाहे कुछ भी हो जाए, they won't leak because इनका जो material है वो ऐसा ही बनाता है. Scientist ने इनको develop किया है, हम लोगों के लिए develop किया है, तो इनमें हर एक precaution, testing and everything करने के बाद ही ये जो है release out किए जाते हैं. Okay. So the next thing is basically that You can change it on the go. बहुत सारे लोगों ने, जब मैंने ये मेंस्ट्रुअल कप के बारे में सर्वे किया था तो मुझे बहुत सारे लोगों ने ये बोला था that you know what, how can we just pull the menstrual cup out, empty it up and then reuse it without sterilization? आप धो रहे हो जब कप को, जब आपने एम्प्टी कर दिया एक बार कप, इफ यू फील लाइक देयर इज, फर्स्ट ऑफ ऑल देयर इज नथिंग टू फील लाइक कि हाँ हम दोबारा कैसे इंसर्ट करें, ये गंदा है, ये वो है. यू कैन जस्ट वॉश इट विद द डेटॉल वाटर. पानी में कुछ बूंदे डेटॉल की डालो, यू कैन यूज दिस थिंग टू वॉश द मेंस्ट्रुअल कप एंड देन यू कैन री इंसर्ट इट. वैसे भी इसको मॉइस्चराइजेशन की एंड थोड़ी सी ल्यूब्रिकेशन की जरूरत पड़ती है व्हेन एवर यू नीड टू इंसर्ट इट. सो दिस इज वन थिंग. You can rinse it with the soap also in case if you don't have Dettol, hand wash say soap say shampoo say, just easily isko wash kar lo properly. And you know ki washing hands, jaise washing hands can get rid of viruses, waise washing hands, washing the menstrual cup can also get rid of many bacteria and viruses jo hame infection cause kar rahe hain. So you don't need to worry about this ki hum empty karke usko kaise matlab kar sakte hain, how can we use it, reuse it at the same time without sterilization. There is nothing like that. Now
the most thing, most comfortable thing that you can come to know about the menstrual cups is you can take it all over the night. You can take the menstrual cup whole night and then you can stay. Pads, उसमें leakage की problem होती है. Sometimes there is a scare of the stain. हमें attentional position में सोना पड़ता है. But there is nothing like that with the menstrual cup. Menstrual cup को आपने insert किया and you can just forget about it. It is not going to leak in any of the आप भाग रहे हो, आप खेल रहे हो, आप सो रहे हो, कभी भी ये leakage नहीं करेगा if it is inserted properly. And कुछ भी है अगर हम first time करते हैं वो properly नहीं होता, uncomfortable भी feel होता है, हमें feel होता है कि side effects भी हो रहे हैं. Pads के साथ भी ऐसा हुआ था जब women ने कपड़े को use करना शुरू किया था तब भी ऐसा हुआ था, और menstrual cup के case में भी ऐसा होएगा. And it's normal, कोई भी चीज हम जब first time use करते हैं तो उसको ऐसा फील होता है. दिस इज द थिंग दैट यू कैन नो, बट इट इज मोर कंफर्टेबल एज इन कंपैरिजन टू पैड्स. दे डोंट स्मेल बैड. व्हाई डोंट दे डोंट स्मेल बैड? बिकॉज देयर इज लेस ऑडर विद अ मेंस्ट्रुअल कप देन विद पैड्स और टैम्पॉन्स, बिकॉज दे आर नॉट एक्सपोज्ड टू एयर. पैड्स एंड वी जस्ट स्टिक द पैड्स टू अवर अंडरवियर्स, है ना, तो हम अंडरगार्मेंट्स से उसको स्टिक करते हैं तो उससे एयर का फ्लो रहता है. एंड इफ वी यूज इट फॉर लॉन्गर देन 6 hours देन देयर इज अ बैड स्मेल. दिस स्मेल इज ड्यू टू द केमिकल्स एंड द बैक्टीरिया दैट आर प्रेजेंट इन द पैड्स, तो वो हमें क्या कर सकते हैं, इफेक्ट कर सकते हैं. बट इन द केस इफ यू आर यूजिंग द मेंस्ट्रुअल कप देयर इज नथिंग लाइक दैट, क्योंकि मेंस्ट्रुअल कप क्या कर रहा है, हमारी बॉडी से हमारे वजाइना और मेंस्ट्रुअल फ्लो का टच भी नहीं हो रहा है. हमारा जो वजाइना है वो ड्राई अप भी नहीं हो रहा है और उसमें से स्मेल भी नहीं आ रही है. स्मेल क्यों आती है? बैक्टीरियाज के ग्रोथ की वजह से. बैक्टीरियाज को ग्रो करने के लिए एक मीडियम चाहिए होता है. पैड्स उनको मीडियम प्रोवाइड कर देते हैं ग्रो करने के लिए. मेंस्ट्रुअल कप उनको मीडियम नहीं प्रोवाइड करेंगे ग्रो करने के लिए, बिकॉज इट इज मेड अप ऑफ दैट मटीरियल दैट प्रिवेंट्स द बैक्टीरियल इन्फेक्शन टू ग्रो. बैक्टीरियल इन्फेक्शन को एनहांस करने के लिए नहीं यूज किया जाता मेंस्ट्रुअल कप, उसको डिक्रीज करने के लिए यूज किया जाता है. तो उसका मटेरियल ही इस तरीके से बना होता है कि दे डोंट लीक एट ऑल, दे डोंट लेट द बैक्टीरियाज टू ग्रो ऑन देयर सेल्फ, एंड इट इज सेफ, वेरी सेफ इन कंपैरिजन टू एवरीथिंग. कट डाउन ऑन यीस्ट इन्फेक्शंस. अगर हम कुछ भी यूज करते हैं लाइक पैड्स एंड अदर थिंग या कपड़ा यूज करते हैं, बेसिकली कपड़े को इतना बड़ा इश्यू क्यों उठाया गया था, क्योंकि दे यूज टू ग्रो द यीस्ट एज इन्फेक्शंस. बट सर्वे के बाद पता चला है कि जो लेडीज, जो वुमेन मेंस्ट्रुअल कप्स यूज कर रही हैं, उनको बहुत कम या फिर रेयरली यीस्ट इन्फेक्शन. यीस्ट इन्फेक्शन भी, यीस्ट इज अ काइंड ऑफ फंजाई दैट ग्रोज अप व्हेन यू गिव इट अ मीडियम टू ग्रो अप. मेंस्ट्रुअल कप बिल्कुल एयर टाइट हो जाएंगे हमारे वजाइना के अंदर, एयर टाइट हो जाएंगे, देयर इज नो एयर पैसेज, ठीक है, एक टाइप का वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा एंड जिसकी वजह से नथिंग इज गोइंग टू हैपन एट ऑल. यीस्ट या बैक्टीरिया को ग्रो करने के लिए, मैं आपको दोबारा बोलूं, एक मीडियम चाहिए होता है एंड वो मीडियम मेंस्ट्रुअल कप्स में बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है. सो दिस इज द थिंग. Many women feel better during the periods when they wear the menstrual cups. And you will get habitual eventually. Swimming pool mein aap ja sakte ho. You don't need to worry about that there is going to be a problem. The everything, you know, pads basically are, you know, pads aap use karke swim kar hi nahi sakte ho. Tampons bhi aap use karke swim kar hi nahi sakte ho. बट यू कैन यूज द मेंस्ट्रुअल कप फॉर स्विमिंग. किसी का जो स्विमिंग कॉम्पिटिशन है वो लोग सब क्या यूज करते हैं, मेंस्ट्रुअल कप ही यूज करते हैं. सो अगर गर्ल्स ये चीज सोचती हैं कि हम मेंस्ट्रुएशन के टाइम पे, पीरियड्स के टाइम पे बिल्कुल भी स्विम नहीं कर सकते, देन दैट इज वेरी रॉन्ग. यू थिंक इट रॉन्ग बिकॉज यू डोंट नो अबाउट इट. देयर इज अ थिंग दैट इज नोन एज द मेंस्ट्रुअल कप एंड इट इज फार बेटर देन अवर ट्रेडिशनल मेथड्स दैट वी आर यूजिंग एंड दैट इज पैड्स एंड टैम्पॉन्स. इसको खाली करने का तरीका बताया गया है. यू कैन एम्प्टी अप इन द स्किन, यू कैन सिंक और यू कैन एम्प्टी अप इन द टॉयलेट ऑल्सो. तो टॉयलेट सीट पे बेसिकली आप इसको एम्प्टी कर सकते हो एंड देयर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल. उसके बाद आप इसको सोप से वॉश कर सकते हो, शैम्पू से वॉश कर सकते हो. द बेटर मेथड इज टू वॉश इट विद द हेल्प ऑफ डेटॉल. डेटॉल नहीं प्रेजेंट है तो सिंपली आप शैम्पू से भी इसको वॉश कर सकते हो. It is easy to measure with a menstrual cup कि आपका menstrual flow कितना है. Yeah, some girls get it so heavy
फ्लो एंड सम गर्ल्स गेट सो लेस फ्लो, तो आप इसको मेजर कर सकते हो. इन इन सम केसेस इफ यू आर हैविंग प्रॉब्लम रिलेटेड विद योर पीरियड्स, तो आपको पता चल जाता है. पैड्स है, पैड से हमें पता नहीं चलता है. चलता है, रफ अंदाजा होता है, लेकिन मेंस्ट्रुअल कप से हमें बिल्कुल प्रिसाइज चीज का पता चल जाता है. वैसे द मेंस्ट्रुअल फ्लो डजंट मैटर, बट इट डज मैटर, इट डू मैटर इन सम केसेस. तो यू कैन सी दिस. Yeah, there is no stain, no need of being scared of any kind of stain, because these menstrual cups are stain proof. They can't get lost because aap isko protect karke rakh sakte ho, and perfect for spotting. There are the days before the periods and after the periods. That days are known as the spot days. Us time pe menstrual flow nahi ho raha hota hai, but there is a little, you know, drops of the blood that you are getting, and that days you can use the menstrual cup, and there is no risk of getting that irritated and anything else, or wastage of money. You think that pads are